दोस्तों देख सकते हैं अभी डीजी स्टार्ट हो गया। अभी बहुत रात हो चुका है तो डीजी स्टार्ट हो गया। चलिए अब आप लोगों को दिखाते हैं साउंड टेस्टिंग होगा तो साउंड टेस्टिंग का वीडियो अलग से आप लोगों को चैनल में मिल जाएगा तो वीडियो पे बने रहिए। चलिए दिखाते हैं। बटरफ्लाई सब ऑन हो चुका है। देखिए अभी सब लाइट ऑन हो चुका है। चलिए साउंड टेस्टिंग स्टार्ट होगा, बने रहिए वीडियो पे। देखिए जय भोले का क्रेज देखिए दोस्तों, बहुत दूर दूर से ब्लॉगर सब भी आया वीडियो बनाने के लिए। Today we mix. Sour Booty Say.